सेक शेक करना है कटसी ना जिले गर्म होना मारना है मारना पे सब करो मारना ठीक है बस बंद करो तक लीटर लगे जाए सीधा कोई सेक ही मारने को चीज़ तो मुकम्मल कर छोड़ काम आखिर खुद नहीं रखो भाई वो निक्की अड्डी नहीं लड़नी वो बड़ी सी उन्होंने की भाई यूट्यूब पे मार रहे सुगन सारा ला रहा है और ठीक है वो लागा एक तकिए ने बाहर का निकल आना एक रहना एक निकल आना फिर वो गारंटी वाली गल नहीं ना बिल्कुल नहीं सही वो तो मैं छोड़ दी है जो लाना में एक मुड़ा था वो जड़ा मैं एसन वो लाना जो लवानी जो दस वो फिर उन्होंने को लवा देसा लेकिन ये है कि वो गारंटी को नहीं 100% वो वड्डी हो जाए कि निकल आए एक निकल आवे और निकलना पता लगे ना नहीं है निकले है वो पता नहीं एक बार तो कैसा उसने ला के देगा सामने निकल आया मुझे याद है तो था दारू ये ला के देगा पर कोई लाया ऐसा नहीं यार वो मुझे याद आती कि निकल आया से खत्म हो गया सी दारू में पता खून में बड़ा निकलना जो बड़ा खतरनाक बना दर्द घट घट छोड़ने ते काबू ना आवन जेड़ा असां जोर लवानी है थोड़ा बहुत असां रस्सी बन्नने आ ना ते ओ रस्सी नाल थोड़ा तंग पैनी है थोड़ा लाने नाल दवाई अंदर जानी है फिर खल जानी है जेड़ा यूं सेक लाना अंदर जाना शुरू हो जानी और ये मम्मा बहुत आस्ते आस्ते बाकी नहीं आ रहा नाली मार दूँ निक्का मार बड़ी नहीं मार पीछे चलो गाँव में लगा ये क्या करें बस चलो अंडे लाते बस बड़ा बड़ा एक बनना तो कठिन नहीं बनना पानी नहीं बनना उसकी सारा मन ऐसी बदली उसे बागबान निकल लेता ही
ਖੋਲ੍ਹਣੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਬੋਲ ਗਿਆ ਸੀ ਨਾ ਪਰਲੀ ਨਾੜਾ ਗੰਨ ਚੱਲ ਬਸ ਛੋੜ ਠੀਕ ਆ ਹਸਪਤਾਲ ਸੇ ਤਾਂ ਬੈਲ ਨੂੰ ਰਾਣੀਆਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨਾ ਹੋਵੇ